कामयाबी कभी जल्दी नहीं होती एक शख्स के पास एक निशान था जो भी नए साल के मौके पर पहाड़ पर सफ़ेद फूल चुनता है वो जिंदगी भर खुश होगा जिस पहाड़ पर खुशियों का फूल खिलाता वो सहता वो मुसलसल लर्ज रही थी और को इस पर ठहर नहीं सकता था लेकिन हर नए साल में बहादुर नौजवान रूहे थे जिन्होंने पहाड़ पर चढ़ने की कोशिश की एक दिन तीन दोस्तों ने भी किस्मत आजमाने का फैसला किया पहाड़ पर जाने से पहले तीनों दोस्त बुजुर्ग बाबा से मशवरा लेने आए अगर तुम सात बार गिरो तो आठ बार उठो" बाबा ने इन्हें मशवरा दिया तीन दोस्त मुख्तलिफ सिमतों से पहाड़ पर चढ़ गए एक घंटे बाद पहला नौजवान वापस आया जख्मों से डका बाबा गलत था उसने कहा मैं सात बार गिरा और जब मैं आठवीं बार उठा तो मैंने देखा कि मैं मैं पहाड़ के सिर्फ एक चौथाई हिस्से पर ही चला था फिर मैंने वापस आने का फ़ैसला किया दूसरा नौजवान दो घंटे बाद आया जख्मों से डका पसीने से शराबूर और कहा बाबा ने हमें धोखा दिया मैं सात बार गिरा और आठ बार जब मैं उठा तो देखा कि मैं पहाड़ का सिर्फ एक तिहाई पैदल चला था फिर मैंने वापस आने का फैसला किया तीसरा और नौजवान एक दिन बाद आया जिसके हाथ में एक सफ़ेद फूल था क्या तुम गिर नहीं गए इसके दोस्तों ने पूछा मैं गिर गया शायद मैं सौ बार गिरा या शायद उससे भी ज़्यादा मैंने शुमार नहीं नौजवान ने जवाब दिया तुमने सब कुछ तर्क क्यों नहीं किया दोस्त हैरान होकर पूछे पहाड़ पर जाने से पहले मैंने गिरना सीख लिया था नौजवान अनुसार नहीं इसने गिरना नहीं बल्कि उठना सीखा है बाबा ने एक गुफ्तगू सुनकर कहा इसलिए कहते हैं कामयाबी जल्दी नहीं मिलती